अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम बनाएंगे चॉकलेट केक इन माइक्रोवेव जो कि जस्ट 5 मिनट्स में रेडी हो जाएगा। जब भी आपका मीठा खाने को दिल करे या अचानक कोई गेस्ट आ जाएं तो आप ये 5 मिनट्स में प्रिपेयर करके उनके सामने रख सकते हैं। ये बहुत डिलीशियस बनेगा। लेट्स गेट स्टार्टेड। पहले हम इसमें डालेंगे 1 कप मैदा, 1/3 कप ऑफ कोको पाउडर, 1 टीस्पून ऑफ बेकिंग पाउडर एंड 1/4 टीस्पून बेकिंग सोडा। इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करें। कोशिश करें कि सारी चीज़ें आपकी स्ट्रेन्ड हों, वरना लम्स रह जाते हैं। हमने ऑलरेडी स्ट्रेन रखी थी, सो अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसमें डाला है 1 एग, 1 अंडा, हाफ 3/4 कप ऑफ शुगर, पिसी हुई चीनी है ये, हाफ कप ऑफ ऑयल और वनीला एसेंस आप डाल दें 1 टीस्पून। हमने इसकी कैप डाली है। इसको अच्छे से मिक्स कीजिए कि सारे लम्स इसके डिज़ोल्व हो जाएं और स्मूथ सा बैटर बन जाए। लास्ट चीज़ इसमें जा रही है हाफ कप वार्म मिल्क और फिर इसको दोबारा अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये देखिए इतना स्मूथ बैटर तैयार हो गया। भी आपने ओवन से डिश लेकर उसको ऑयल से ग्रीस करके सारा बैटर आप इस डिश में डाल दें। 5 मिनट्स का टाइमर लगाकर आप इस डिश को, ओवन सेफ डिश को आप माइक्रोवेव में रखें और 5 मिनट्स के बाद इसको हम चेक करेंगे। में हमारा केक माइक्रोवेव में बेक हो रहा है 5 मिनट्स के लिए। उतनी देर में हमने कुकिंग चॉकलेट ली है हाफ कप। गनाश बनाते हैं उतनी देर में। हाफ कप कुकिंग चॉकलेट में चॉकलेट में ऐड करेंगे हम 2 to 3 टेबल स्पून ऑफ मिल्क और इसको माइक्रोवेव करेंगे ताकि इसकी चॉकलेट गनाश बन जाए। देखें किस कदर ज़बरदस्त हमारा चॉकलेट गनाश रेडी है। और देखें आफ्टर 5 मिनट्स हमारा केक बहुत अच्छा रेडी है। चेक करते हैं कि रेडी है कि नहीं। देखें बिल्कुल क्लीन है, सो इट्स परफेक्टली डन। अब इस चॉकलेट गनाश को आहिस्ता आहिस्ता इस केक के ऊपर डालते हैं, अच्छे से स्प्रेड करते हैं। देखें हमारा चॉकलेट केक 5 मिनट्स में माइक्रोवेव में कितना अच्छा बन के तैयार है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।